पट्टे घुसे हुए। तो हमने निकाला फाइनली, और आज मैं बताऊंगी इसको कैसे यूज़ करना है, इसको रेडी कैसे करना है यूज़ करने के लिए। तो पहले तो आपको जब भी मिल जाए तो उसको अच्छे से वॉश कर लो, फिर कच्चे चावल को थोड़ी देर के लिए फुला कर रख दो एंड उस चावल से इसकी स्क्रबिंग करनी है। बढ़िया अच्छे से स्क्रबिंग कर लेना, थोड़ा समय लगेगा। तो जितने भी इसमें जो कंकड़ पत्थर वाले जो भी मतलब थोड़ा बहुत किरकिराहट रह जाती है ना, वो स्क्रबिंग से निकल जाने वाली है। तो थोड़ा सा समय लगेगा, आपके हाथों की भी अच्छे से स्क्रबिंग हो जाने वाली है इस प्रोसेस में। फिर उसके बाद धो लो एंड फिर उसके बाद अच्छे से कॉटन के कपड़े से पोंछ लो। और अब आपको लेना है एक कटोरी में आटा, हल्दी और तेल, उसको मिक्स कर लेना है। उस